إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرين جمعة تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہما قسم کی نعمتیں رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ زندگی اس کی عبادت کے لیے عطا کی ہے اور جب تک انسان کو سکون و اطمینان حاصل نہ ہو تب تک وہ اللہ تعالیٰ کی صحیح معنوں میں عبادتیں بجا نہیں لا سکتا عبادت گزار بندہ بننے میں کئی مشکلیں کئی رکاوٹیں آ سکتی ہیں معزز حاضرین انسان کو جب اللہ تعالیٰ نے بنایا تو اس کے زندگی گزارنے کے کچھ طریقے مرتب کیے اس کی کچھ ترتیبات رکھیں جس میں سے ایک طریقہ جس کو فطرت انسانی پر جتنے لوگ ہیں تمام کے تمام لوگ اپناتے ہیں آدم علیہ السلام سے لے کر کے آج تک اور قیامت تک وہ طریقہ چلتا رہے گا وہ یہ ہے کہ ایک مسلمان ایک انسان اپنا گھر بسائے اپنے گھر کو آباد کرے اس کی اپنی بیوی ہو اس کے اپنے بچے ہوں گھر پر جا کر کے سکون وہ حاصل کر سکے گھر ایک مسلمان کی بلکہ ایک انسان کی زندگی کی بڑی اہم ضرورت ہے اللہ تعالیٰ نے جہاں پر اپنے کچھ احسانات کا ذکر کیا وہیں پر اللہ تعالیٰ نے یہ چیز بھی بیان کی کہ وَاللَّهُ جَعْلَ لَكُم مِّن بُيُوتِكُمْ سَكَنًا اللہ تعالیٰ نے تمہارے لئے تمہارے گھروں کو تمہارے رہنے کا تمہارے سکون و اطمینان کا ذریعہ بنایا تو معزز حاضرین
घर इंसान के लिए सुकून और इत्मीनान का बायस होने चाहिए, घर इंसान को जहनी सुकून दे, दिली इत्मीनान बख्शे। ऐसे घर इंसान की जिंदगी का जो हकीकी मकसद है कि वो अल्लाह का इबादत गुजार बने, अल्लाह की शरीयत का पाबंद बने, इसमें बड़े मददगार साबित होते हैं। जिस आदमी का कोई घर ना हो या जिस आदमी को घर में सुकून हासिल ना हो, उस आदमी की जिंदगी बड़ी अजीरन हो जाती है, उस आदमी की जिंदगी बड़ी परेशान कुन होती है। मौसा हाजरीन, घर जहां जाकर के इंसान सुकून पाता है, सुकून की सांस लेता है, आराम हासिल करना चाहता है, तो उस घर को आबाद रखने के लिए, उस घर को सुकून और इत्मीनान का जरिया बनाने के लिए शरीयत ने कुछ अहकाम दिए हैं, शरीयत ने कुछ ऐसे इरशादात बयान किए हैं कि जिसके जरिए एक इंसान अपने घर को सुकून का एक जरिया, इत्मीनान कल्ब का एक सबब बना सकता है। मौसा हाजरीन, मैं कुछ उन असबाब का तज़किरा करूंगा कि जिनके जरिए घरों में अल्लाह का, अल्लाह की तरफ से सुकून, इत्मीनान, रहमतें, बरकतें नाजिल हों, और जिनके न होने पर घरों में शैतान, इख्तलाफात, लड़ाई झगड़े, बेबरकतियां, नहुसतें आ जाती हैं, उन चीजों का मैंने मुनासिब समझा कि आपके सामने जिक्र करूं कि कैसे अपने घर को आबाद रखा जाता है। मुसलमान, घर की तामीर, घर के साजो सामान, घर की सहूलतें, घर में हर तरीके का साजो सामान मुहैया हो, यह हकीकत में घरों की आबादी नहीं है। इससे हकीकत में घर आबाद नहीं होते। कितने हमारे दरमियान ऐसे वाकयात होते हैं, हमारे अपने जमाने में कितने ऐसे वाकयात हमें मिलते हैं कि जिनको अल्लाह ने मालो दौलत से माला माल किया, जिनके घर हर किस्म की सहूलतों से आरास्ता हैं, जिनके घरों में अल्लाह ताला ने हर सहूलत अता की है, लेकिन उनको सुकून हासिल नहीं होता, उनको इत्मीनान कल्ब हासिल नहीं होता, वो बेचैनी की, बे इस्तराबी की कैफियत, इस्तराब की कैफियत में जिंदगी गुजारते हैं। बल्कि कई ऐसे वाकयात से हमारे अपने अखबार भरे पड़े हैं कि बहुत सौ ने जिनके घरों को अल्लाह ने मादी तौर पर बड़ा आबाद रखा, उन घरों वालों ने घरों में खुदकुशियां कर ली, उन घरों वालों ने घरों की बालकनी से कूद करके खुदकुशियां कर ली। बहुत से ऐसे वाकयात मिलते हैं जो हमें यह बताते हैं कि हकीकत में घर की आबादी घर के साजो सामान से नहीं होती है, घर की आबादी इन मादी सहूलतों से नहीं होती है, घर की आबादी होती है तो इत्मीनान कल्ब से, सुकून से हासिल होती है। जिस घर में अल्लाह ताला की तरफ से रहमतें नाजिल हों, बरकतें नाजिल हों, वो घर बड़े बाबरकत होते हैं, बड़े सुकून वाले होते हैं। जिन घरों में ये सहूलतें हासिल ना हो, वो घर अगरचे के आबाद मादी तौर पर क्यों ना रहे, उन घरों को एक वीराने की शक्ल दी जाती है, वो घर वीराने समझे जाते हैं। अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है, कहते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मसलुल बैत अल्लज़ी युज़्करुल्लाहु फीही वल्लज़ी ला युज़्करुल्लाहु फीही मसलुल हय्यि वल मय्यित। वो घर जिसमें अल्लाह ताला का जिक्र होता हो, अल्लाह का नाम लिया जाता हो, अल्लाह को याद किया जाता हो, उस घर की मिसाल उस घर के मुकाबले में जिसमें अल्लाह का नाम न लिया जाए, अल्लाह का जिक्र न किया जाए, वैसे ही है जैसे कोई जिंदा और मुर्दा इंसान हो। जिंदा इंसान की मुर्दा इंसान से मुशाबत नहीं हो सकती, जिंदा और मुर्दा बराबर नहीं हो सकते। बिल्कुल इसी तरीके से वो घर जो अल्लाह के जिक्र से आबाद हो और वो घर जिनमें अल्लाह का जिक्र ना हो, ये दोनों कभी बराबर नहीं हो सकते। तो मज़ा हाजरीन, इस हदीस शरीफ में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने
घरों की जिंदगी के ताल्लुक से कहा कि सुनो, घरों की जिंदगी वही है कि जिसमें अल्लाह का जिक्र हो, अल्लाह की याद हो, अल्लाह का नाम लिया जाए, वही घर हकीकत में आबाद है, वही घर हकीकत में जिंदा है। वरना जितने घर हो, अगरचे उसमें मादी सहूलतें हजारों लाखों क्यों ना हो, अल्लाह के जिक्र से खाली हो तो वो घर मुर्दा करार दिए जाते हैं। मौसाफरीन, घरों में अल्लाह के जिक्र का तरीका क्या होना चाहिए, कैसे हम अल्लाह के जिक्र को घर अल्लाह के जिक्र से घरों को आबाद रखें, इसके ताल्लुक से मैं कुछ सुन्नतों को लेकर के आपके सामने कुछ बातें रखूंगा। सबसे पहली चीज, अपने घरों को तौहीद से आबाद रखें। अपने घरों में सिवाय अल्लाह के किसी और से मदद न मांगी जाए, सिवाय अल्लाह के किसी और की इबादत न की जाए। शिरकिया काम घरों में ना हो, कुफरिया काम घरों में ना हो, और घरों को अल्लाह के जिक्र से ऐसे आबाद रखें कि अपनी मुश्किलों में, अपनी मुसीबतों में, अपनी आफतों में, अपने मसाइल, अपने मशाकिल सब के सब अल्लाह के सामने रखें। अल्लाह ही को मानने वाले हों, अल्लाह ही पर भरोसा करने वाले हों, उसी पर यकीन रखने वाले हों, तब जाकर के वो घर अल्लाह के जिक्र से आबाद होते हैं। जहां पर शिर्क हो, जहां पर अल्लाह के साथ दूसरों को शरीक किया जाता हो, जहां पर कुफरिया काम किए जाते हों, याद रखें उन घरों में सुकून हासिल नहीं होता, वो घरों में जिंदगी नहीं आती है। और मौसा साधरीन, इसके बाद घरों को अल्लाह के नाफरमानियों से पाक रखें, घरों को अल्लाह के नाफरमानियों से पाक रखें। मैं मुजमल बात करूंगा, ज्यादा तफसील में इस मसले में नहीं जाऊंगा कि देखो, हर वो चीज जो अल्लाह को नाराज करने वाली हो, हर वो चीज जो अल्लाह को गुस्सा दिलाने वाली हो, हर वो चीज जो शरीयत के खिलाफ हो, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के अहकाम के खिलाफ हो, उन तमाम से अपने घरों को पाक रखें। वरना याद रखें, जहां अल्लाह की नाफरमानियां होती हैं वहां शैतान हाजिर हो जाते हैं, वहां शैतानों का बसेरा होने लगता है, शैतान वहां पर अपनी जगह बना लेते हैं। हर तरीके से अपने घरों को उन असबाब से पाक रखें जो असबाब शैतान के दाखिले का सबब बनते हैं। हर तरीके से अपने घरों को उन नाफरमानियों से पाक रखें जो अल्लाह के फरिश्तों को, रहमत वाले फरिश्तों को, अल्लाह की फरिश्ता जो मखलूक है उसको घरों से दूर रखती है। ऐसे घरों में फरिश्ते दाखिल नहीं होते, तो ऐसे असबाब से अपने घरों को पाक रखें, तब अल्लाह ताला की रहमतें उस घरों में आती हैं, उन घरों में आती हैं और वो जिंदा घर बनते हैं। कुछ मिसालें मैं दे दूं, घरों में कुत्तों को ना पालें, फरिश्ते नहीं आया करते। घरों में तस्वीरों को ना रखें, फरिश्ते नहीं आया करते। घरों में घंटियां रखना, घरों में मौसीकी बजाना, घरों में म्यूजिक का चलना, घरों में गानों का बजना, और घरों को बिल्कुल सड़ा गला करके, बिल्कुल बदबूदार बना करके रखना, इसी तरीके से घरों में अल्लाह की नाफरमानियों को पनाह दे करके रखना, याद रखें ये वो चीजें हैं जहां पर शयातीन का बसेरा होता है, फरिश्ते दाखिल नहीं होते और वो घर मुर्दा घर करार दिए जाते हैं, उन घरों में जिंदगियां नहीं होती। तो मज़ेसाज़रीन, मुजमल तौर पर इन दो चीजों का आपको ख्याल रखना है कि घरों में अल्लाह की तौहीद हो, शिर्क ना हो, नाफरमानियां ना हो, और दूसरा घरों में ऐसे असबाब ना हो कि जिससे शैतान घर में दाखिल होता हो और जिसकी वजह से फरिश्ते घरों में दाखिल होने से परहेज करते हो। इन तमाम से अपने घरों को पाक रखें। इसके बाद शरीयत ने कुछ हमें तरीके बताए हैं कि किस किस तरीके से अल्लाह का जिक्र घरों में होना चाहिए। नबी करीम अलैहिस्सलाम की मुख्तलिफ अहादीस हैं। सही मुस्लिम की रिवायत है कि जब कोई बंदा अपने घर में दाखिल हो, अल्लाह का नाम लेकर के दाखिल हो, अल्लाह का नाम लेकर के दाखिल हो, मिसाल के तौर पर बिस्मिल्लाह कहकर के दाखिल हो, तो याद रखे हर इंसान के साथ शैतान घूमते रहते हैं। खास तौर पर रात के वक्त जब बंदा अपने घर पे सुकून के लिए, सोने के लिए जाए, शैतान तलाश में रहते हैं कि कहीं उन्हें जगह मिल जाए, कहीं उन्हें रात गुजारने का मौका मिल जाए कि रात गुजारे फसाद बर्पा करें, रात गुजारे किसी किस्म के मसाइल को पैदा करें। अगर बिस्मिल्लाह कहकर के बंदा घर में दाखिल हो जाए तो शैतान दूसरों को कहता है कि देखो, यहां पर इस घर में तुम्हारे रहने के लिए कोई जगह नहीं है, इस घर में रहने के लिए तुम्हारी कोई जगह नहीं है,
और उसी तरीके से जब घर में दाखिल हो करके खाने से पहले बिस्मिल्लाह कह ले, खाने से पहले बिस्मिल्लाह कह ले, तो शैतान एक दूसरे को कहते हैं कि इस घर में ना सोने हमें जगह है, इस घर में ना खाने हमें कुछ है, तो ऐसी जगह शैतान बसा नहीं करते। और इसके मुकाबले नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर कोई मुसलमान घर में दाखिल होते हुए बगैर अल्लाह का जिक्र किए कि ऐसे ही दाखिल हो जाए, जैसे बड़े अफसोस के साथ हमारी जिंदगियों का, हमारे घरों का एक आम सा रिवाज है, ऐसे ही दाखिल हो जाते हैं जैसे कोई मोबाइल लेकर के ऐसे ही घर में चला जाए, घर वालों से कोई ताल्लुक ना हो, बगैर अल्लाह का नाम लिए घरों में घुस जाए, तो शैतान कहते हैं, ऐलान करते हैं, चलो रात गुजारने की जगह मिल गई। और घुस करके बगैर अल्लाह का नाम लिए खाना पीना शुरू कर दे तो याद रखें, शैतान ऐलान करते हैं कि चलो तुमको रात गुजारने की जगह के साथ साथ खाने पीने का भी इंतजाम तुम्हारा हो गया। तो याद रखें, घरों में घुसते हुए अल्लाह का जिक्र जरूर हो, बिस्मिल्लाह अल्लाह के नाम से घरों में दाखिल हो, और जब घरों में जाकर के खाएं पिए तो अल्लाह के नाम से कोई भी चीज खाने पीने की इब्तिदा करें। और याद रखें, यह हमेशा का तज़किरा है, यह हमेशा की सुन्नत है कि जब भी कोई बंदा कोई चीज खाए अल्लाह का नाम लेकर के खाए, और अगर बगैर अल्लाह का नाम लिए खाए तो शैतान उसके साथ दाखिल हो जाता है। इसकी अपनी तफसील है। और मौसा हाजरीन, घरों को अल्लाह के जिक्र से आबाद रखने का एक और तरीका यह है कि जब घरों में दाखिल हो, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम अल्लाह का नाम है, अस्सलाम अल्लाह का नाम है, अल्लाह का नाम लेकर के दाखिल हो। अगर कोई बंदा बिस्मिल्लाह ना बोल करके अस्सलाम वालेकुम कह करके दाखिल हो तो यह भी अल्लाह के जिक्र के साथ दाखिल होने में शामिल है। فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں کہ جب گھروں میں جاؤ تو سلام کر کے جاؤ۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا بابرکت اور پاکیزہ کلمہ ہے جو اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے، سلام کر کے گھروں میں داخل ہوں، بغیر سلام کے گھروں میں داخل نہیں ہونا چاہیے۔ ابو داؤد رحمہ اللہ نے ایک روایت پیش کی ہے، ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ تین ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی حفاظت میں رہیں گے، جن کی اللہ حفاظت کرے گا۔ ایک آدمی کے تعلق سے اللہ نے کہا، تین میں سے ایک وہ ہے، رجل دخل بیتہ بسلام فہو ضامن علی اللہ، کہ جو کوئی اپنے گھر میں اللہ کا نام السلام السلام علیکم کہہ کر کے داخل ہو تو اللہ کی ضمانت میں ہوتا ہے، اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے گھروں کو اللہ کے ذکر سے آباد رکھنے کا ایک راستہ یہ ہے کہ گھروں میں جائیں تو السلام علیکم کہہ کر کے داخل ہوں، بغیر سلام کے گھروں میں داخل نہ ہوں۔ بلکہ سلف نے یہاں تک ذکر کیا ہے، اگر آپ کسی ایسے گھر میں داخل ہوں جہاں پر کوئی آباد نہ بھی ہو تو ایسی صورت میں آپ یہ کہیں، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، سلامتیاں ہم پر ہوں اور اللہ کے نیک بندوں پر سلامتیاں ہوں۔ یہ کہہ کر کے غیر آباد گھروں میں بھی بندے کو داخل ہونا چاہیے۔ جب گھر آباد ہے، گھر میں ماں باپ ہیں، گھر میں بیوی بچے ہیں، گھر میں کوئی رہنے والے ہیں، بغیر سلام کے بندے کو داخل نہیں ہونا چاہیے۔ اگر بغیر سلام کے داخل ہو تو اللہ کی حفاظت ختم ہو جائے گی، اللہ کی حفاظت میں وہ نہیں رہے گا۔ اس طریقے سے گھروں کو اللہ کے ذکر سے آباد کیا جاتا ہے۔ اور معزز حاضرین، گھروں کو اللہ کے ذکر سے آباد کرنے کے جو طریقے نبی کریم علیہ السلام نے ہمیں بتائے، اس میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ہم گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت کی پابندی کریں، قرآن مجید کی تلاوت کیا کریں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، لا تجعلوا بیوتکم مقابر، کہ تم اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنا لو، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنا لو۔ قبرستان غیر آباد ہوتے ہیں، قبرستان غیر آباد ہوتے ہیں، اپنے گھروں کو آباد رکھو۔ اور آباد رکھنے کا طریقہ نبی کریم علیہ السلام نے بتایا کہ وہ گھر جس میں اللہ تعالیٰ کے قرآن مجید کی، اللہ کے کلام کی تلاوت کی جاتی ہو، بلکہ خاص طور پر اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس حدیث میں کہا کہ وہ گھر جس میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہو، شیطان وہاں سے بھدکتا ہے، شیطان وہاں سے بھاگتا ہے، شیطان کو وہاں کوئی جگہ نہیں ملتی۔ عمومی طور پر قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام مسلمانوں کو اپنے گھروں میں کرنا چاہیے۔ نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے،
कहते हैं कि अल्लाह ताला ने अपनी कुछ किताबें आसमानों जमीनों के पैदा करने से 2000 साल पहले नाजिल कर दी और वो अल्लाह ताला के अर्श के पास हैं और उसी में कहते हैं कि अल्लाह ने जो चीजें उस वक्त नाजिल की उसमें से सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें हैं। सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें हैं, जिस घर में सूरह बकरा की इन आखिरी दो आयतों की आमन الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون और لا يكلف الله نفسا الا وسعها, सूरह बकरा की आखिरी ये दो आयतें, जिन घरों में इन दो आयतों की तिलावत की पाबंदी की जाए और वहां पर शैतान आ जाए ऐसे कभी नहीं होता। जिन घरों में इन आयतों की तीन रात मुसलसल तिलावत कर ली जाए तो याद रखे वहां से शैतान करीब नहीं होता। अपने घरों को अल्लाह के जिक्र से आबाद रखने का माना यह भी है कि अल्लाह के कलाम की तिलावत हो। बड़े अफसोस के साथ इतनी मटेरियल हमारी जिंदगी बन चुकी है, इतने ज्यादा हम मादी बन चुके हैं, तरक्कियों का इतना गलत इस्तेमाल हमसे होने लगा है, बजाय इसके कि हम सूरह बकरा पढ़ें, बजाय इसके कि हम तिलावत करें, कुछ पढ़ने वालों को बुला करके पढ़ा कर पैसे देकर भेज दे, ये किराए की इबादतें नहीं होती, ये किराए की अल्लाह को इबादतें नहीं चाहिए, बंदगी नहीं चाहिए। और मौसम हाजरीन एक और नया तरीका लोगों ने बना लिया कि MP3 चला दें, MP4 चला दें, कंप्यूटर में लगा दें, कुरान की तिलावत से घरों में आवाज कर दें और खुद कुरान की तिलावत ना करें, बल्कि सद अफसोस खुद कुरान की तिलावत करना ना जानते हों। ऐसे घरों में कहां से अल्लाह की बरकतें आएंगी, ऐसे घरों में अल्लाह की बरकतें कहां से आएंगी, ऐसे घरों से अल्लाह शैतान कहां से दूर भागेगा कि जिनकी जिंदगियों में, जिनके सीनों में, जिनकी जबानों पर कुरान ना हो। तो मस्जिद हाजरीन कुरान मजीद की तिलावत को अपनी अपनी अपने घरों का एक मशगला बनाएं, इससे अल्लाह ताला घरों को आबाद रखते हैं, शैतान ऐसे घरों से दूर भागते हैं। मस्जिद हाजरीन उसैद इब्ने हुदैर का वाकया है, तफसील में नहीं जा सकता, कुरान की तिलावत कर रहे थे, अपने घर पे थे, कुरान की तिलावत को सुनने के लिए आसमान से फरिश्तों का नुजूल हो गया, फरिश्ते आसमान से नीचे उतर पड़े कि आए आकर के उसैद इब्ने हुदैर रजी अल्लाह ताला अन्हु की तिलावत को सुने। तिलावत करेंगे तो अल्लाह ताला आसमान से फरिश्तों को भी उतारते हैं। और मौजूद हाजरीन कुरान मजीद के बाद और वो तरीका जिससे अपने घरों को अल्लाह के जिक्र से आबाद रखा जा सकता है, अपने घरों में नमाज की पाबंदी करें, अपने घरों में नमाज की पाबंदी करें। हर एक को तो नमाज पढ़नी है, मर्द हो के औरत, हत्ता के बच्चे 7 साल के हो जाएं तो उनको नमाज का हुक्म देना है, उनको नमाज पढ़नी बतानी है, उनको नमाज सिखानी है, उनसे बाकायदा 5 नमाजें पढ़वानी है। 10 साल के हो जाने पर, नमाज के ना पढ़ने पर उनके साथ सख्ती होनी है, उनके साथ तादीबी कार्रवाई करनी है, वक्त जरूरत उनको मारा भी जा सकता है सिर्फ नमाज के लिए। तो अपने घरों को नमाज से आबाद रखना चाहिए। कुरान मजीद में अल्लाह ने कहा वामुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, ऐ नबी अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो और खुद भी नमाज पढ़ा करो, खुद भी नमाज पढ़ो, घर वालों को भी नमाज का हुक्म दो। और औरतों की नमाज के ताल्लुक से बात तो पता है कि औरतें अगर जहां भी हों मस्जिदों में, उनकी नमाज से ज्यादा अफजल यह है कि अपने घरों में नमाज पढ़े, घरों के लिविंग रूम से ज्यादा अफजल यह है कि अपने घरों की अंदरूनी कोठरियों में जाकर के वो नमाज पढ़े। जितना छुप करके, जितना घरों के अंदर वो नमाज पढ़ेंगी उतना ही ज्यादा अफजल, उतना ही ज्यादा उनके लिए सवाब का बायस है। और सलफ़े सालेहीन का तरीका यह रहा है, जिसके ताल्लुक से इमाम अल-बानी रहमतुल्लाह कहते हैं कि एक छूटी हुई सुन्नत है जो आज के मुसलमान बड़े आम तौर पर अमल नहीं करते हैं इसके ऊपर, वो ये है कि मस्जिदों, अपने घरों में नमाज पढ़ने के लिए कुछ जगह खास बना के रखें, अपने घरों में नमाज पढ़ने के लिए कोई खास जगह बना के रखें जहां पर आप जाएं बैठ करके इबादत करें, तिलावत करें, नमाज पढ़ें। इस तरीके से घरों को आबाद किया जाता है, अल्लाह के जिक्र से ऐसे घर आबाद हुआ करते हैं। बल्कि वो मर्द जिनको अल्लाह ताला ने मस्जिद में आकर के बाजमात नमाज पढ़ना फर्ज आयन करार दिया है, उनके लिए भी अफजल ये है कि वो अपनी नमाजों को, फर्ज नमाजों को मस्जिदों में अदा करके बाकी नमाजें अपने घरों में पढ़ें। वो मुसलमान जो घर में, जो अपनी मस्जिद में आकर के बाजमात नमाज पढ़े, सुन्नत मस्जिद में पढ़े, उससे अफजल वो है जो सुन्नतों का घरों में एहतमाम करे। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ज़ैद इब्ने साबित की रिवायत है, अफजलुस सलात सलातुल मरई फी बैति इल्लल मक्तूबा, कहते हैं कि किसी भी मर्द आदमी की सबसे अफजल नमाज यह है
कि वो घर पे नमाज अदा करे सिवाय फर्ज नमाज के, फजर की दो रकात फर्ज, जहर की चार रकात फर्ज, असर की चार रकात, मगरिब की तीन, ईशा की चार, ये मस्जिद ही में पढ़ेगा, घर पे नहीं पढ़ेगा, घर पे पढ़ने की इजाजत नहीं है। अब इसके अलावा जो आम तौर पर सुन्नतें हैं, अफजल ये है कि अपने घरों पे इसको अदा करे, घरों में इसको अदा करे। हां, अगर कोई दुकान से आता हो, दुकान में उसका मौका ना हो, सुन्नत पढ़ने का जगह ना हो, वो आकर के मस्जिद में पढ़ ले अल्हम्दुलिल्लाह, या कोई मस्जिद से निकलकर किसी काम पे जाने वाला हो, दोबारा घर को नहीं जा रहा हो, तो ऐसी सूरत में मस्जिद में सुन्नत पढ़ के चला जाइए, उसके लिए ज्यादा बेहतर है। या कोई ऐसा शख्स है कि अगर घर पर चला जाए तो सुन्नत नहीं पढ़ेगा, सुन्नत छूट जाएगी, घर पर मस्जिद में पढ़ ले कोई हरज की बात नहीं, लेकिन जो सुन्नत का पाबंद है, जो ज्यादा सवाब चाहता है, ज्यादा अल्लाह के पास अज्र चाहता है, उसके लिए अफजल यह है कि सिर्फ फर्ज नमाजों की पाबंदी मस्जिद में करे, बाकी नफिल नमाजों की पाबंदी, सुन्नतों की पाबंदी घरों में किया करे। घरों को अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह की इस याद से नमाज के जरिए आबाद करना चाहिए। मुअज़्ज़ज़ जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, اذا قضى احدكم الصلاه في مسجده فليجعل لبيته نصيبا من صلاته। कहते हैं कि जब तुम में से कोई अपनी नमाज मस्जिद में मुकम्मल कर ले तो घर के लिए नमाज का कुछ हिस्सा उठा करके रखे, घर के लिए नमाज का कुछ हिस्सा उठा करके रखे। فَإِنَّ اللَّهَ جَاعِلٌ فِي بَيْتِهِ مِنْ صَلَاتِهِ خَيْرًا। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि उसका घर में सुन्नतों का अदा करना घर में खैर व बरकत का बायस है। हमें घर की बेबरकतियों की शिकायतें हैं, घर की नहुसतों की शिकायतें हैं, वजह यह भी हो सकती है कि हमने सुन्नतों की पाबंदी घरों में नहीं की, हमने सुन्नतों की पाबंदी घरों में नहीं की। घरों को अपनी नमाजों से आबाद करें, अल्लाह के जिक्र से आबाद करें, इसके जरिए अल्लाह ताला घरों में खैर खूबियां रखता है, इसके जरिए अल्लाह ताला घरों में खैर खूबियां रखा करता है। बाज़ उलमा कहा करते थे कि जिस तरीके से अगर कोई फर्ज अपने घर पे पढ़ ले, मस्जिद में पढ़ ले, मस्जिद में पढ़ना घर के मुकाबले ज्यादा अफजल है, इसी तरीके से सुन्नत कोई बंदा मस्जिद में पढ़ ले या घर में पढ़े, सुन्नतों का घर में पढ़ना मस्जिद के मुकाबले उतना ही ज्यादा अफजल है जितना फर्ज मस्जिद में पढ़ना ज्यादा अफजल है। तो अपने घरों को अल्लाह के जिक्र से आबाद रखने का तरीका यह भी है कि हम अपने घरों को इस नमाज के जरिए आबाद रखें। हाजरीन, ये वो कुछ असबाब थे जो मैंने आपके सामने जिक्र किए, जिससे घरों में जिंदगी आती है, जिससे घरों में बरकतें उतरती हैं, जिससे घरों में अल्लाह ताला की तरफ से रहमतें उतरती हैं। और ये चीजें ना हो, इन सुन्नतों की पाबंदियां ना हो, तो याद रखें अल्लाह ताला की तरफ से रहमतें उतरना रुक जाती हैं, शैतान का गलबा होता है, शैतान आबाद हो जाता है, और जहां शैतान आबाद हो जाए वहां सिवाय शर के और कुछ नहीं फैलता, सिवाय फसाद के और कुछ नहीं फैलता। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमारे अपने घरों को अल्लाह के जिक्र से हमें आबाद रखने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। अकूल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल ज़म्बिन फस्तगफिरूह इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد। معزز حاضرین, अपने घरों को आबाद रखने का एक और रास्ता ये है कि अपने घरों में कुरान का हलका, इल्म का मुज़ाकरा, या फिर कोई चीज़ जिसके जरिए आप आपस में बैठ करके कुछ सीखें सिखाएं, इसका एहतमाम होना चाहिए। क्योंकि जब कोई बंदा दूसरे आदमी के साथ किसी जगह बैठे अल्लाह का जिक्र करे तो ऐसी मजलिसों पर अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं, ऐसी मजलिसों का जिक्र अल्लाह के यहाँ होता है, ऐसी मजलिस वालों के गुनाहों की अल्लाह मगफरत के वादे करते हैं। और सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि हम अपने घर में अपने घर वालों के साथ कुछ देर के लिए जरूर बैठें जिसमें हम कुछ सीखें सिखाएं।
अगर बीवी कुरान बेहतर जानती हो अपने शौहर को सिखाए, बच्चों को सिखाए, बच्चे ने कुरान बेहतर सीख लिया अपने वालिदैन को सिखाए, शौहर खुद जानता हो अपने बच्चों और अपनी औलाद को और अपने बीवियों को सिखाए, इसका अहतमाम हमारे घरों में होना चाहिए। हमारे घरों में जिक्र के हलके, ऐसा जिक्र नहीं जो आम तौर पर मुसलमानों में आम है कि सिर्फ जिक्र करते रहें और गलत किस्म के बिदाती जिक्र करते रहें, ऐसे जिक्र के मुकाबले में आप सुन्नतों की तालीम, कुरान की तिलावत, कुरान की तिलावत की दुरुस्तगी, इसकी तरफ आप अहमियत दें, इसकी तरफ आप तवज्जो दें। और इसी तरीके से अपने घर को उन अल्लाह की नाफरमानियों से बचा के रखना चाहिए कि जिसकी वजह से शैतान के घरों में दाखिल होने के असबाब पैदा हो जाते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जैसे कहा कि जब किसी औरत किसी मर्द की किसी औरत से शादी हो जाए तो उसके पेशानी के बाल पकड़ करके दुआ कर ले, उससे खैर मांग ले और उसका जो शर है उससे अल्लाह की पनाह मांगे, वरना बाज़ औक़ात ये बीवियाँ घरों में फसाद का बायस बन जाती हैं। और इसी तरीके से घरों में अल्लाह ताला की इताअत इबादत इनकी पाबंदी हो, खुसूसी तौर पर अल्लाह के नबी के सिखलाए हुए सुन्नत वाले अहकाम की पाबंदी हो, बैतुलखला में आते जाते हुए दुआओं का अहतमाम होना चाहिए, सोने से पहले और सोकर उठने के बाद अल्लाह ने जो अज़कार बताए हैं उसकी पाबंदी हो, अल्लाह के नबी ने जो सुन्नतें सिखाई हैं उसकी पाबंदी हो, और घरों में अपने कपड़ों को चेंज करते हुए, कपड़ों को निकालते हुए, पहनते हुए बिस्मिल्लाह कलमा बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर शैतान जिनकी आंखों और बंदे के बदन के दरमियान कोई चीज आड़ बन सकती है तो बिस्मिल्लाह है। बिस्मिल्लाह कहकर के बंदा अपना कपड़ा निकाले तो शैतान की आंखों के सामने पर्दा पड़ जाता है, वो इंसान को देख नहीं पाता। और इसी तरीके से अपनी बीवियों से हमबिस्तरियों के वक्त अल्लाह का नाम जरूर लें, वरना शैतान दाखिल होकर के साथ में हमबिस्तरी करता है। तो जो अहकामात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सिखाए हैं उसकी भी पाबंदियां घरों में हों, जो घरों में किए जाने वाले काम हैं, तो उससे अल्लाह ताला घरों को अल्लाह के जिक्र से आबाद रखता है, शैतान की आबादी से महफूज रखता है। और इसी तरीके से घरों की इन आबादियों के घरों को आबाद रखने के जो असबाब में से एक सबब यह भी है कि अहले इल्म का घरों में आना जाना हो। जो अहले इल्म हैं, जिनके पास खैर है, जिनसे कुछ सीखना है, जिनसे कुछ सीखा जा सकता है, या जो नेक लोग हैं और मुत्तकी परहेजगार लगते हैं, तो ऐसे लोगों का घरों में आना जाना खैर और बरकत का बायस बनता है। वो आए, हो सकता है घर में कोई चीज़ देखें शरीयत के खिलाफ हो, आपको समझाएं, आपको बताएं, उसके जरिए आपके घर की इस्लाह हो जाए। हो सकता है आप किसी काम को खैर का काम समझ के कर रहे हों, वो अल्लाह की नाफरमानी का काम हो, अल्लाह को नाराज करने वाला काम हो। उलमा का, अहले इल्म का, अहले खैर का, सलाह का आना जाना, घरों की जियारतें करना, यह भी घरों को आबाद करने का एक बेहतरीन जरिया है, घरों की आबादी का एक बेहतरीन जरिया है कि जानने वालों को घरों की जियारतें करवाएं, जानने वालों से मशवरा लें, खुसूसी तौर पर दीनी इल्म जिसके पास हो, जिस पर जाहरी तौर पर सलाह और तकवा नजर आता हो और जिनके अंदर खैर हो, जो दूसरों की खैरखाही करते हो, ऐसे लोगों का घरों को आना जाना, यह इंशाअल्लाह शरीयत के हुदूद में, शरीयत के हुदूद में रहते हुए खैर और बरकतों का बायस बनता है। यह कुछ बाब हैं जो मैंने आपके सामने जिक्र किए इस खातिर कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का यह फरमान हो। अल्लाह के नबी ने जो फरमाया कि वो घर जिसमें अल्लाह का जिक्र हो जिंदा घर है, और जिन घरों में अल्लाह का जिक्र ना हो मुर्दा घर करार दिए जाते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपने घरों को अल्लाह के जिक्र से आबाद रखने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमें अल्लाह की इताअतों फरमाबरदारियों के जरिए अपने घरों को आबाद रखने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमारे घरों से नहुसतों को, बेबरकतियों को उठा ले। हर वो काम जो अल्लाह ताला की नाफरमानी का हो उससे हमें बचने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमारे घरों को तौहीद वाला घर बनाए, जहाँ पर अल्लाह का जिक्र हो, अल्लाह की याद हो, अल्लाह का नाम हो, उसके अलावा किसी और का नाम न लिया जाए। ऐसे घरों में अल्लाह ताला हमारे घरों को तब्दील कर दे, और अल्लाह ताला हर वो काम जिससे शैतान घरों में दाखिल होते हों उन तमाम कामों से अल्लाह ताला हमारे घरों की हिफाजत फरमाए, हमारे घरों को हमारी सुकून का जरिया बनाए, अल्लाह की रजामंदी का जरिया बनाए, अल्लाह से करीब होने का जरिया बनाए, और हमारे घरों के जरिए अल्लाह ताला हमारी जिंदगियों को और आखिरतों को सुधार दे। आमीन। ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين